जब सही टेक्नोलॉजी प्रोडक्शन से मिलती है तो रिजल्ट सिर्फ अच्छा नहीं, एक्सेप्शनल होता है। ये है ब्राइटेक लेजर वेल्डिंग मशीन का रियल कस्टमर सेटअप। रोटरी सिस्टम के साथ परफेक्टली इंटीग्रेटेड, फास्ट ऑपरेशन, क्लीन जॉइंट्स और कंसिस्टेंट क्वालिटी के साथ मैन्युफैक्चरिंग हो रही है और भी एफिशिएंट। ब्राइटेक लेजर मशीन, जो काम आसान बना दे।